हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। और आप सब लोग कैसे, उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। और ये मेरा बेटा है। हेलो बोलो, हेलो। हाँ, कैसे हो? बारिश हो रही है आपके यहाँ? नहीं, आप पूछो ना, बारिश हो रही है क्या, ऐसे पूछो। अच्छी हुई है। बारिश हुई है, बता दो। नहीं, नहीं बताते? नहीं, कोई नहीं, कमेंट बॉक्स में बता देंगे। और मौसम ऐसा हो रहा है, कभी बारिश हो रही है, कभी धूप निकल रही है, कपड़े धो के डाल दो, मम्मी कहो है ना। तो बारिश आ जाती है, फिर उनको अंदर डालो, अंदर डाल दो तो धूप निकल आती है, फिर बाहर डालो। लगता है राम जी भी फिरकी ले रहे हैं हमारे साथ में।